नमस्कार, मेरा नाम शमाइका चैटर्जी है। आज मैं आपको भारत की नदियों के बारे में बताऊंगी। तो शुरू करते हैं। विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा। जैसे ही हमारे राष्ट्रीय गान में भारत के पवित्र नदियों के बारे में है, वैसे ही मैं आपको उन्हीं नदियों तथा उनके बांध यानी कि डैम्स के बारे में बताऊंगी। बांध के नाम। पहला, टेहरी बांध, राज्य उत्तराखंड, नदी का नाम भागीरथी नदी। दूसरा, भाखरा नगर बांध, राज्य हिमाचल प्रदेश, नदी का नाम सतलुज नदी। तीसरा, सरदार सरोवर बांध, राज्य गुजरात, नदी का नाम नर्मदा नदी। परंतु ऐसे कुछ है जो इन नदियों को दूषित करता है। कुछ सरल उपाय है जो प्रदूषण को रोक सकते हैं। जानिए कैसे। नदियों में प्लास्टिक ना फेंके। दूसरा, नदी में कपड़े ना धोए। तीसरा, नदी में फैक्ट्री का गंदा पानी ना फेंके। नदी किनारे वास दर्शनीय स्थल इलाहाबाद, जहाँ पे गंगा नदी और यमुना नदी का संगम होता है। हरिद्वार में गंगा नदी हर की पौड़ी होती है। जगन्नाथ मंदिर पुरी, उधर महानदी होता है। वो 4 धामों से एक है। अब मैं आपको मेरा कविता बोलूंगी। जब तक जल सुरक्षित है, तब तक कल सुरक्षित है। धन्यवाद।